الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه محمد وآله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. ارشاد باری تعالی ہے کہ جو لوگ میری رضا کے لیے میرے لیے مجاہدہ کرتے ہیں محنت کرتے ہیں میں انہیں اپنی بارگاہ کے متعدد دروازے کھول دیتا ہوں راستے دکھا دیتا ہوں. والذین جاہدوا فینا جن لوگوں کی ساری محنت و مشقت ساری جد و جہد کا منشا میری ذات میری رضا اور میرے قرب کا حصول ہوتا ہے ان کے لیے ہدایت کے راستے وا کر دیے جاتے. اللہ کریم نے یہ دنیا کا نظام ایسا بنایا ہے کہ انسان کو اس میں محنت کرنا پڑتی ہے اور ہر بندہ کرتا ہے. یہ بڑی عجیب بات ہے کہ ہر بندہ محنت کرتا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ گداگر کچھ بھی نہیں کرتا اور مانگ کے کھا لیتا ہے, لیکن مانگنے میں بھی محنت لگتی ہے. اس کا سارا دن بھی ہاتھ پھیلاتے اور در در پر تھکے کھاتے گزر جاتا ہے. بے شمار طرح کی نفرتیں تھتکاریں اور عجیب و غریب کلمات اسے بھی سننے پڑتے ہیں. لیکن دنیا کو دنیا اس لیے کہتے ہیں کہ یہ ایک فوری اجر ہے جو فوراً مل جاتا ہے. دنیا کا مطلب ہوتا ہے قریب تر چیز. تو یہ جب بھی کوئی کام کرتا ہے اس کا اچھا برا نتیجہ فوراً ظاہر ہو جاتا ہے, اس لیے اسے دنیا کہا جاتا ہے. کیونکہ دنیاوی نتائج جو ہیں وہ مادی ہوتے ہیں, سامنے نظر آتے ہیں. یہ بات نہیں ہے کہ اخروی نتائج دیر سے ملتے ہیں, ملتے وہ بھی فوراً ہیں, لیکن وہ مادی نہیں ہوتے, آنکھوں ظاہری آنکھوں سے نظر نہیں آتے. اس لیے ان مادی نتائج کو دنیا کہا گیا ہے. اور اس کے لیے ہر بندہ اپنی اپنی محنت میں لگا ہوا ہے. یہ نظام قدرت ہے کہ کوئی بھی بیکار نہیں رہ سکتا. اب اس میں دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ یہ مجاہدہ یہ محنت یہ قد و کاوش اس کا مقصد اور اس کا مرکزی خیال کیا ہے. کیا ہم صرف دنیا کمانا چاہتے ہیں یا ہم دنیا میں تو ہمیں محنت کرنی ہے وقت بسر کرنے کے لیے, لیکن کیا اس پر ہم رضا باری کے طالب بھی ہیں؟ اور طلب رضا باری کے لیے دنیا ہی کے کام اللہ و اللہ کے رسول کے حکم کے مطابق کرنا ہوتے ہیں. کوئی اسلام عملی زندگی سے الگ مذہب نہیں ہے. جتنی عبادات ہیں جتنا مجاہدہ ہے, عبادات ہوتی ہیں کہ اللہ جل شانہ کے قریب ہونے کا پاس ہونے کا احساس ہو ادراک نصیب ہو, اور وہ احساس دنیاوی امور میں بھی اللہ کی رضا کو مقصد بنا دے. نتیجہ عملی زندگی پہ ہی مرتب ہوتا ہے.
इबादत अमली ज़िंदगी को सही रास्ते पर डालने का ज़रिया होती हैं। जैसे कुरान मजीद ने कहा, इन सलाता तन्हा अनिल फ़ख़्शा वल मुनकर, यकीनन इबादत जो है बुराई और बेहयाई से रोकती है। इबादत करने से जो हुजूर हक नसीब होता है वो बंदे को नापसंदीदा कामों से और अल्लाह की नाफरमानी से रोकने का सबब बन जाता है, क्योंकि उसे एक इदराक नसीब हो जाता है कि रब्बुल आलमीन मेरे पास है, मेरे साथ है, मुझे देख रहा है, मेरी सारी हरकत व फेल को देख रहा है, मेरी सोचों को जानता है, मेरे इरादों से वाकिफ है। तो बंदा अमल से लेकर इरादे तक हर शय को खड़ा कर लेता है। सो किसी बंदे को जब तक सांस की आमद व शुद्ध जारी है, जितनी तौफीक अल्लाह ने दी है उतना अमल उसे करना है। अब उस अमल का हासिल क्या है, उसके पीछे मकसद क्या है, क्या सोच कर वो ये मेहनत कर रहा है, अगर वो सोच अल्लाह की रज़ा के लिए है तो वो सारी मेहनत बराबर होती है अल्हम्दुलिल्लाह। आप हज़रात चूँकि फिज़िकल ट्रेनिंग क्लास में हैं और इसका मकसद सुन्नत नबी अला साहब अलैहिस्सलाम के मुताबिक जिस तरह हुजूर साहब कराम से निशानाबाजी, घोड़ दौड़, घोड़ सवारी, तलवारबाजी या उस ऐद की जो ज़रूरतें थीं उनके मुताबिक करवाते भी थे और उसकी हौसला अफजाई फरमाते थे, बेशुमार अहादीस में मौजूद है कि हुजूर हौसला अफजाई फरमाते थे। यहाँ हमें एक छोटा सा धोखा जो नफ्स और शैतान दे जाता है वो ये है कि हम समझते हैं कि मैं तो बहुत सी मेहनत कर रहा हूँ तो शायद मुझे इबादत की उतनी ज़रूरत नहीं। लेकिन एक बात याद रखें कि अगर हम अल्लाह के लिए मेहनत करते हैं, हम अल्लाह के लिए मुजाहिदा करते हैं तो उसका जो इनाम मिलता है वो तौफीक अमल होती है। तो अगर ये दुनियावी मुजाहिदा करने से हमें ज़िक्र इलाही में मज़ीद मोहब्बत पैदा होती है, ज़्यादा करने को दिल करता है, दूसरों की नस्बत हम इबादत में ज़्यादा दिलचस्पी से और बरवक़्त और सही तरीके से इबादत अता करते हैं तो इसका मतलब है कि हमें उस दुनियावी मुजाहिदे का समर मिल रहा है। लेकिन अगर खुदा न खास्ता हम दुनियावी मुजाहिदा तो करते हैं और इबादत में कमी आती जाती है तो इसका मतलब ये है कि हमारे उस मुजाहिदे की शक्ल तो है लेकिन उसमें शायद खुलूस की कमी है या नियत में वो रास्ती नहीं जो होनी चाहिए। तो इंसानी नफ्स भी अजब अजब हीले तराशता है और शैतान भी किसी वक़्त फारिग नहीं बैठता, बल्कि अब तो उसका सारा ज़ोर ही गिनती के लोगों पर है, क्योंकि इंसानियत की अक्सरियत तो उसकी हमनवा हो गई है। जो उसके साथी बन गए हैं उनसे तो वो बेफिक्र है, उसकी भी सारी तवज्जो उन लोगों पर है जो इस एहद में भी इस दौर में भी अल्लाह अल्लाह भी कर रहे हैं, मराकबात भी नसीब है उन्हें और दुनियावी मेहनत भी कर रहे हैं, मुजाहिदा भी कर रहे हैं और दीन इस्लाम की जो वाकई हयात है और जिस रास्ते पे दीन इस्लाम चलाना चाहता है उसका कुछ नमूना है। हज़रत रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाया करते थे कि मैं ये सारी मेहनत इसलिए कर रहा हूँ कि इस दौर में भी कुछ लोग ऐसे हो जाएं जिन्हें देखकर कहा जा सके कि इस तरह मुसलमान हुआ करते थे। कि जब ये सवाल आए कि मुसलमान कैसे थे तो कुछ लोग तो हों मौजूद दुनिया में जिन्हें देखकर कहा जा सके कि मुसलमान इस तरह हुआ करते थे। अब हालात बहुत दूर चले गए हैं, ज़माना और ज़माने की रवश और फासले बहुत बड़ी तब्दीलियां ले आते हैं,
حضرت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ایک شعر اکثر دہرایا کرتے تھے، کنا کا زوج حمامت فی ایکت متمتعین بصحت و شبابی، دخل الزمان بنا وفرق بیننا ان الزمان مفرق الاخبابی، کہ ہم کبوتروں کے جوڑے کی طرح بڑے پیار و محبت سے اور بڑی صحت اور بڑی جوانی میں بہت مزے میں رہتے تھے کہ زمانہ ہمارے درمیان آ گیا، اور یقیناً زمانہ دوستوں کو دوستوں سے دور کر دیتا ہے، جدا کر دیتا ہے۔ بابرکت زمانہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا اور خیر القرون کا زمانہ تھا، پھر درمیان میں زمانہ آیا، اب ہم 1450 سال دوری پہ ہیں۔ دور ہونے والا ہر لمحہ اپنا اثر چھوڑتا ہے، اور بڑی ہی اللہ کی رحمت چاہیے، اللہ کا بہت بڑا احسان چاہیے کہ جو 14 صدیوں کے فاصلے کو چیر کر پھر بندے کے دل کو، بندے کے ارادے کو، بندے کے طرز عمل کو اس بارگاہ تک لے جائے، اور اس میں اور بارگاہ نبوت میں فاصلے کوئی حیثیت نہ رکھیں، یہ آسان کام نہیں ہے، یہ بہت مشکل کام ہے اور بہت بڑی اللہ کریم کی عطا ہے۔ میں سارا دن مصروف رہتا ہوں، بے شمار لوگ آتے ہیں، مرد بھی خواتین بھی، اور مجھے حسرت ہوتی ہے کہ آنے والوں میں کوئی ایسا نہیں ہوتا جو دین کا طالب ہو۔ کتنی عجیب بات ہے، ہر بندے کے صرف دنیاوی مسائل ہوتے ہیں، بچہ بیمار ہے، نوکری نہیں مل رہی، مقدمہ بن گیا، وہ نہیں ہو رہا، یہ نہیں ہو رہا۔ بعض اوقات ناراض بھی ہو جاتا ہوں لوگوں سے، لیکن حقیقت یہ ہے، میں بابوزو ممبر پہ بیٹھا ہوں، اس قدر وحشت ہو گئی ہے کہ اب ملنے کو دل نہیں کرتا کہ کیا فائدہ ان لوگوں سے ملنے کا، کیا حاصل، کیا نتیجہ۔ کسی بھی شعبے کا بندہ ہوں، آپ کسی عام سے لوہار کو ہی دیکھ لیں جس کا کام لوہے کے دراتیاں کلہاڑیاں بنانا ہے، اس سے آپ سارا دن سیاست ڈسکس کرتے رہیں، یا سارا دن اس سے امور سلطنت کی بات کرتے رہیں، تو وہ کیا کہ وہ بیچارہ سنتا رہے گا یا بیٹھا رہے گا، لیکن اس کو وہ پسند تو نہیں آئے گا۔ اس سے آپ لوہے کی بات کریں، اس کی قسموں کی بات کریں، لوہے کے بننے والے اوزاروں کی بات کریں، تو اسے دلچسپی ہوگی، وہ آپ کے ساتھ پورا ساتھ دے گا۔ ہر شعبے کا بندہ اس شعبے کی بات سننا اور کرنا چاہتا ہے۔ ہمارا ایک شعبہ ہے اللہ کی بات، اللہ کی یاد، اللہ سے تعلق، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات، آپ کی سنت، آپ کے اتباع کا طریقہ، آپ کے اتباع میں کتنی کمی ہے ہمارے پاس، اس کو کیسے دور کیا جائے، حلال و حرام کی بات، جائز و ناجائز کی بات، ذکر و اذکار کی بات۔ اب یہ ہمارا شعبہ ہے، اب ہر آنے والا اس سارے کو چھوڑ کر وہ باتیں کرتا ہے جن میں ہم خود پھنسے ہوئے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ دونوں طرف بات برابر نہیں چلتی، جب آپ دین کے کام میں لگتے ہیں تو دنیاوی نقصانات اٹھانے پڑتے ہیں، اور جب آپ کلی طور پر دنیا کے کام میں لگ جاتے ہیں تو پھر دینی نقصان اٹھانا پڑتا ہے، ایک نہ ایک طرف نقصان ہوتا ہے۔ اللہ کا احسان ہے، اس نے ہمیں دین کی خدمت پہ لگا دیا، تو دنیاوی نقصان ہمارے اپنے بڑے ہوتے ہیں، کوئی ہم پہ مقدمہ کر رہا ہے، کسی نے ہماری زمین دبا لی ہے، کسی نے ہم پر فائرنگ کر دی ہے، کسی نے ہم اسے جھگڑا کر رکھا ہے، بے شمار ایسے مسائل ہیں جو رات دن وہ چلتے رہتے ہیں، لیکن اللہ کریم کا یہ شکر ہے کہ ہمیں ان کی پرواہ نہیں ہوتی۔
ये दुनिया है इसमें ऐसा ही होगा। मुझे याद नहीं पड़ता कि गुज़श्ता 50 सालों में किसी हुकूमत ने हमसे भी तआवुन किया हो और कभी हमें उस पर कोई अफसोस भी नहीं होता। बेशुमार सरकारी एजेंसियां धक्के खाती रहती हैं, कभी कोई परवाह नहीं होती, इसलिए कि हम अपने काम में अपनी पूरी तवज्जो अपने काम में रखते हैं। अब लोगों का ये आलम है कि वो ये समझते हैं कि इनके पास आकर हमारी सारी दुनिया संवर जाए। दुनिया तो हमारी अपनी चौपट हो रही है, तुम्हारी हम क्या संवारेंगे। लेकिन शायद ये बात, लोग दुनिया में इतने मसरूफ हैं कि ये बात उनकी समझ में नहीं आती। तो कभी कभी मैं खुद इतना बेजार हो जाता हूँ कि इन लोगों की बात क्यों सुनी जाए। कई दफ़ा कईयों को उठा देता हूँ, निकाल लेता हूँ कमरे से कि जाओ यार मुझे परेशान न करो, बस करो, उठ जाओ। लेकिन फिर अल्लाह करीम से हया आता है, खौफ आता है कि आखिर अगर लोग आ ही जाते हैं तो इन्हें भगा देंगे तो किसी और बेदीन के पास जाएंगे, किसी आमल के पास जाएंगे, किसी नकाल के पास जाएंगे, तो दुनिया तो ख़राब होगी, वो इनका दीन भी ख़राब करेगा। चलो कोई बात नहीं। तो इस दौर में, इस अजीब नौइयत का दौर है, तो इस दौर में तलब इलाही का नसीब हो जाना ये ख़ुद बहुत बड़ा इनाम है। इतना बड़ा इनाम है कि जिसे एहसास हो सके वही जान सकता है कि इसकी कोई हदूद नहीं। फिर किसी को एक लतीफ़ा नसीब हो जाए, लतीफ़े कल्ब ज़ाकिर हो जाए, तो ये इतना बड़ा इनाम है कि इसका शुक्र नहीं अदा हो सकता। साथियों में भी वो रास्तगी और वो पुख्तगी नहीं आती। ख़त लिखेंगे, बात करेंगे, जी मुझे कशफ नहीं होता, मुशाहदा नहीं होता। तुम कशफ और मुशाहदा के लिए मेहनत कर रहे हो तो कशफ और मुशाहदा तो अल्लाह नहीं है, ये भी तो गैर अल्लाह है। मौजूदा साइंस कहती है कि एक बंदे के बदन में 2.5 खरब सेल हैं। रूए ज़मीन की आबादी 6 अरब से कम है, अभी 6 अरब पूरी नहीं है। 100 अरब का 1 खरब बनता है। दुनिया में इंसानी आबादी से करोड़ों गुना ज़्यादा आबादी इंसान के वजूद के अंदर है, जो नए पैदा भी हो रहे हैं, मर भी रहे हैं। एक जहान है। एक लतीफ़ कल्ब ज़ाकिर हो जाए तो कितने सेल ज़ाकिर हो जाते हैं, और सुल्तानुल अज़कार 7वां लतीफ़ा नसीब हो जाए तो बदन का हर सेल ज़ाकिर हो जाता है। एक सांस लेने में बहुत सा वक्त लगता है, सांस के आने और जाने में, और कितनी बार हर सेल जो है वो अल्लाह अल्लाह कह उठता है। तो आदमी एक चलता फिरता रोशनी का और नूर का हीरा बन जाता है अगर सिर्फ लताइफ नसीब हो जाए। अब अगर जिसे इतनी बड़ी दौलत नसीब हो जाए फिर उसे ये ख्याल हो कि मुझे कशफ नहीं हुआ, वो नहीं हो, तो बेवकूफ़ है। कशफ मुशाहदात ये अज़किस्म समरात होते हैं, समरात अल्लाह की तरफ से होते हैं, कशफ मुशाहदे भी हो जाते हैं। लेकिन एक बात याद रखें, हज़रत रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि जिसे कशफ और मुशाहदा होता है वो अपने उस बैलेंस से, जो अल्लाह अल्लाह करके उसने एक बैलेंस बनाया, उससे खर्च कर रहा है, उसका कुछ अजर तो उसे मिल रहा है कशफ की सूरत में, मुशाहदे की सूरत। तो फरमाते थे जब कब्र में जाएगा तो फिर कहेगा कि काश मुझे ये मुशाहदात न होते और मेरा सारा अजर यहाँ आखरत में महफूज होता। तो मेरे अर्ज करने का मतलब ये है
कि आपको सारी जमात की निस्बत ज़्यादा मेहनत करनी चाहिए, न सिर्फ दुनियावी उमूर में, दुनियावी उमूर में तो आप कर ही रहे हैं, इबादात और अस्कार में भी आपको दूसरों से आगे होना चाहिए, ज़्यादा मेहनत करनी चाहिए। आगे होने का मतलब ये है कि जो बंदे के ज़िम्मे हैं, जो अल्लाह की तरफ से किसको कितने मुराकबात नसीब होते हैं, क्या मुशाहदात नसीब होते हैं, क्या कैफियात नसीब होती हैं, ये उसका काम। लेकिन याद रखें, ये मुशाहदात, ये कैफियात तो मरते वक्त हर एक को नसीब हो जाती है, काफर को भी नसीब हो जाती है, बदकार को भी नसीब हो जाती है। कुरान करीम दोहराता है कि इंदल मौत जब फरिश्ते आते हैं तो बंदे को देखते हैं, उसके आमाल की तरह उसकी कैफियात होती हैं, तो काफिर होता है, बदकार होता है, उसकी कैफियात ख़राब होती हैं, तो वो घबरा कर कहते हैं फीमा कुंतुम, क्या करते रहे हो तुम 80 साल 70 साल 60 साल दुनिया में रहे, तो ये जो गलाजत है तुमने लपेट रखी है, ये क्या करते रहे हो। जब वो रसा पास बैठे होते हैं, कहते हैं नज़र टिक गई है जी, अब आंख नहीं झपक रहा जी, अब हमारी बात का जवाब नहीं दे रहा, उस वक़्त वो फरिश्तों से बात कर रहा होता है, जिंदा होता है, वो कहते हैं फीमा कुन तुम, क्या करता रहा आज तक तू। कहते हैं कुन्ना मुस्तदाफीन फिल अर्द, मैं तो यार आम गरीब आदमी था और बड़े लोग जिधर चलते रहे पीछे पीछे चलता रहा, मजबूरी थी, जिस माशरे में रहना था उन लोगों की बात मानकर उन जैसा होकर ही रहना था। तो फरिश्ते कहते हैं अलम तकुन अर्दुल्लाह वासिया फलिमा तुहाजिरूफिया, अल्लाह की ज़मीन वसी नहीं थी, अगर यहाँ दीन नहीं था तो छोड़ कर कहीं और, आज भी तो सारी दुनिया छोड़ कर जा रहे हो, तो इससे पहले दीन के लिए छोड़ कर कहीं और हिजरत कर जाते, जहाँ दीनदार लोग थे वहाँ चले जाते, तुमने क्यों अपनी आकबत बर्बाद कर ली, दुनिया तुम्हारे बाप की जागीर नहीं थी कि तुम एक जगह चिमट कर बैठे रहे, छोड़ देते इस घर बार को, इस शहर को, इस आबादी को, इन मुल्कों को, और वहाँ चले जाते जहाँ दीन मिलता। अब इस बोधे ज़माना और मरूरे ज़माना ने और ज़माने की दूरी ने हालात बदल दिए हैं। अब हम में से हर एक ये चाहता है कि दुनिया जहाँ मिलती हो वहाँ चला जाऊँ, खा वहाँ खंजीर खाना पड़े, शराब पीनी पड़े, हरामकारी करनी पड़े, दुनिया कुफर में अगर रुपए मिलते हैं, हर बंदा तैयार है कि जी मैं अमरीका चला जाऊँ, यूरोप चला जाऊँ, स्कैंडिनेविया चला जाऊँ, क्या है वहाँ। और फिर बड़ी अजीब बात है, वहाँ जाकर भी मिलता अपना ही नसीब है, और वहाँ से भी मेरे पास तो दिन भर फोन आते रहते हैं जी हम बड़े औखे हैं, मैं कहता हूँ यार तुम वहाँ जाकर भी औखे हो तो उससे बेहतर था यहीं रहते, कम से कम यहाँ नमाज रोज़ा और रिश्ते हलाल तो नसीब था, कि वहाँ जाकर उन गलाजतों में फंस कर फिर तुम भी मुश्किल में ही हो और तुम्हारे लिए यहाँ से हमने दुआएँ करनी है, तो फिर यहीं रहते। तो इस भाग दौड़ से आदमी को मिलता वो ही है जो उसके हिस्से का है, हर बंदे के हिस्से की ऑक्सीजन कतरा पानी का और दाना रिज़्क़ का तकसीम हो चुका, मुकद्दर हो चुका, अपना खाकर मरेगा, छोड़ेगा नहीं, दूसरे का खा नहीं सकता। ये ऐसा निज़ाम है, हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम ने फरमाया कि मेरी हिफाजत के लिए मेरी मौत ही काफ़ी है, यानी वो वक़्त से पहले किसी को मुझे मारने नहीं देगी, वही मुहाफिज है, वक़्त पर आना है और जब तक उसने खुद नहीं आना कोई उसे खींच कर नहीं ला सकता। तो मेरे भाई अल्लाह करीम का बड़ा एहसान है, ये उसका करम है कि उसने हज़रत रहमतुल्लाह की जूतियों में पहुंचा दिया, वरना हम पता नहीं किस वीराने में और कहाँ तबाह हो गए होते, ही उसका एहसान है। फिर ये जिम्मेदारी आ गई कि इस नेमत को आगे पहुँचाएं, ये भी उसका शुक्र है, उसका एहसान है कि घिसते पिटते जो कुछ हमसे हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, एक बात है कि अल्लाह ने तौफीक दी है, यकसू होकर लगे हुए हैं इसमें,
नतायज क्या होते हैं वो अल्लाह के दस्ते कुदरत में है, तौफीक अमल भी उसी के पास है। तो मेरी गुजारिश ये है कि मुसलमान वो है जिसके सारे उमूर पूरे हों, बच्चों को भी तवज्जो दे, बीवी को भी तवज्जो दे, वालदैन की खिदमत भी करे, मजदूरी भी करे, कारोबार भी करे, रिज़्क़े हलाल कमाए, हराम से भी बचे, और इबादात अज़कार और मराकबात के लिए भी वक़्त उसके पास हो। इस शोबे में ज़िक्र अज़कार में और अल्लाह अल्लाह में एक चीज़ ग़लत आम हो गई है कि जी वो बुज़ुर्ग तो वीरानों में चले जाया करते थे और वो तो लोगों से बात नहीं करते थे। एक बात याद रख लें, बहुत बड़ी बड़ी हस्तियां वीरानों में चली गई, बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह जैसे लोग वीरानों में चले गए। क्यों गए? अपनी पसंद से नहीं गए, हुकूमतों ने और सलातीन वक्त ने उन्हें शहर बदर कर दिया और लोगों पे पाबंदी लगा दी कि वीराने में भी कोई उनसे मिलने नहीं जाए। हज़रत रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, इस मौज़ू पर बात होती थी तो फरमाते थे कि जहाँ तक उनके मनाज़िल व मदारिज थे और वो छोड़कर वीराने में चले गए, वीराने में सिवाय ज़िक्र अज़कार के वो कोई काम नहीं था, लेकिन मनाज़िल में तरक्की नहीं, उसी मंजिल पर रहे। इसलिए कि तरक्की मनाज़िल के लिए तो दुनियावी उमूर को सुन्नत के मुताबिक अंजाम देना शर्त। जब लोगों से मेल जोल ही न रहा, लेन देन ही न रहा, कारोबार ही न रहा, तो तरक्की दर्जात किस बात? तो ये याद रखें कि इबादात का जो समर है वो है मामलात में रास्ती नसीब हो, और मामलात की रास्ती तरक्की दर्जात का सबब बने। तो एक हमें ये गलतफहमी हो जाती है कि चलो मैं तो एक इसमें पीटी क्लास में हूँ, दूसरों से ज़्यादा मेहनत करता हूँ और मुश्किल वक्त में काम आता हूँ, मुजाहिदा करता हूँ, अब आप फसल के लिए लगे हुए हैं तो ये सारा साल अल्लाह के बंदे खाएंगे, एक एक दाने में आपके अजर का भी हिस्सा होगा। तो पिछले साल तकरीबन 1200 मन गंदम हुई थी, अल्हम्दुलिल्लाह अब आखिरी दफ़ा के दाने अब इन्होंने पिसवाए हैं, शायद अब नहीं शुरू हो जाएगी, तो ये 1200-1300 मन तो साल का दारुफान का ख़र्चा बनता है। और लोग अल्लाह के नाम पे खाते हैं तो कहाँ कहाँ वो गज़ा जाती है, क्या क्या असरात मुरतब होते हैं, कितनी कितनी किसी को नेकी की तौफीक उससे नसीब होती है, क्योंकि नेकी का मज़ा बहुत बड़ा मज़ार गज़ा पर भी है। हराम खाकर नेकी की तौफीक नसीब नहीं होती, हलाल और खालस गज़ा मिले तो तौफीक अमल भी नसीब होती है। तो उस सारे में आपका हिस्सा होता है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि आप उसी पे बेफिक्र हो जाएं। आपको अज़कार में भी, मराकबात में भी, मुजाहिदे में भी, सलात में भी, इबादात में भी दूसरों से आगे रहना है। खुसूसी जमात का तो मतलब यही है ना कि वो लोग, कुछ लोग ऐसे हों, और हालात से घबराने की कोई वजह नहीं है, क्योंकि हालात अल्लाह करीम को और उसकी कुदरत को आजिज़ नहीं कर सकते, हालात उसकी कुदरत के ताबे रहते हैं। बज़ाहिर जितने भी ख़राब होते रहें उसके दस्ते कुदरत में हैं। बज़ाहिर मीलों तक आग जलती रहे तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए उसी आग को आराम का सबब बना देना ही उसकी कुदरत का काम है। अक्सर मुफस्सिरीन कराम ने और तर्जमा करने वालों ने और अक्सर हज़रात ने यही लिखा है कि आग को अल्लाह ने हुक्म दिया और वो गुलजार हो गई। लेकिन एक पहलू इसका और भी है, कुरान करीम को अगर हम देखें तो वो फरमाता है वकुलना या नारुकूनी बर्दम व सलामन अला इब्राहिम। अल्लाह फरमाते हैं हमने आग को हुक्म दिया कि तुम ठंडी होकर इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए सलामती का सबब बन जाओ, यानी इनकी आसाइश का ख्याल रखना ये तुम्हारी जिम्मेदारी है। तो इस आयत की जो है
रांदश, उससे ये पता चलता है कि आग बुझनी या गुलजार बनने की जरूरत नहीं, आग आग रहे, दूसरी लकड़ियों को जलाती रहे, लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए बादे बाहरी बन जाए, क्योंकि हुक्म ही आग को दे रहा, कुलना या नार है आग, तो अगर आग बुझ गई तो फिर तो आग का वजूद ही नहीं रहा, हुक्म की तामील किसने की। तो अगर आज भी सारा माशरा या सारी दुनिया या मगरब या अमरीका नारे नमरूद बन जाए, अल्लाह के बंदे के लिए, अल्लाह के जाकिर के लिए, अल्लाह अल्लाह करने वाले के लिए, आज भी वो असर पैदा हो जाता है उसमें कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरह वो उसमें महफूज रहता है। तो मेरे भाई, मेरी गुजारिश ये है कि हम जो दुनिया का काम करते हैं, ये भी अल्लाह का एहसान है कि दीन ही की गरज से करते हैं, और मोमिन की दुनिया भी हुजूर ने फरमाया दीन होती है, ये भी करें, लेकिन अपने मराकबात, अपने मुजाहदात, अपने अज़कार और इबादात की पाबंदी भी दूसरों से ज़्यादा करें, अपने जिस्मानी कोर्सेज और इज्तमा और भाग दौड़ उसमें भी कमी ना आने दें, उसे भी जारी रखें, काम काज भी करें और इबादात में भी अल्लाह आपको तौफीक दे और बेहतर अजर दे, दूसरों से मुमताज़ नजर आए। वाखिर दावाना أن الحمد لله رب العالمين الله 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 حضرت امیر محمد اکرم آبان مد ذلہ العالی दारुल इरफान मिनारा ज़िला चकवाल में सालहा साल से कुरान व हदीस के ऊपर खिताबात कर रहे हैं और सिलसिले नक्शबंदिया उवैसिया के मुताबिक लोगों को जिक्र इलाही की तरबियत दे रहे हैं। वो कुरान पाक की तफसीर तरतीब वार बयान कर रहे हैं। तफसीर कुरान को वो मौजूदा मुल्की और बैनुल अक़वामी हालात के मुताबिक बयान करते हैं। मोटरवे से कलर कहार के इंटरचेंज से निकलते हुए कलर कहार की झील से होते हुए मियानी बोछाल और नूरपुर से गुजरते हुए दारुल इरफान मिनारा पहुंच सकते हैं। हजरत अमीर मोहम्मद अकरम आवान ने बच्चियों और बच्चों की दीनी और दुनियावी तालीम के लिए सिकारा एकेडमी के नाम से एक दरसगाह भी कायम की है, जिसका इफ्तिताह मुल्क पाकिस्तान के सदर जनरल मोहम्मद जियाउल हक ने अपने दस्ते मुबारक से किया था। वो तमाम अहबाब जो इस्लाम की तलब रखते हैं उनसे गुजारिश है कि दारुल इरफान मिनारा जिला चकवाल में अमीर मोहम्मद अकरम आवान साहब के खिताबात से मुस्तफीद हों। वो हर जुमे को नमाज से पहले बयान फरमाते हैं। हर माह की पहली इतवार को माहाना इज्तिमा होता है जिसमें आप खुसूसी खिताब फरमाते हैं और पाकिस्तान के चारों सूबों से अहबाब इस इज्तिमा में शिरकत करते हैं। इसके अलावा यहाँ साल में दो मरकजी इज्तिमात भी होते हैं, एक रमज़ानुल मुबारक में एतिकाफ का इज्तिमा और दूसरा जुलाई और अगस्त में 40 दिन का इज्तिमा होता है जिसमें रूहानी तरबियत की जाती है। अपना खून सीमाब देकर इतना हम कर जाएंगे, नाम आका का चमन में फिर रकम कर जाएंगे।